हाय ऑल देयर, वेलकम वेलकम बैक टू माय चैनल कुमुद्स व्लॉग्स कॉर्नर। और मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त कुमुद। तो आज की इस वीडियो में मैं करने वाली हूं स्नीजिंग चैलेंज। एक्चुअली बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रखी है मुझे स्नीजिंग चैलेंज की भी, और बहुत काफ़ी टाइम से मतलब पेंडिंग है। तो मैंने सोचा चलो आज इसको भी निपटा ही देती हूँ मैं। और भी 2-3 चैलेंजेस हैं मेरे पेंडिंग अभी, तो मैं सारे करूँगी लेकिन धीरे धीरे। तो आप लोग पूछते हैं कमेंट करके कि हमारा क्यों नहीं किया, हमारा क्यों नहीं किया, तो मैं करूँगी लेकिन थोड़े से टाइम को गैप दे के। मतलब मैं अपने व्लॉग्स भी डालूँगी, साथ में चैलेंजेस भी डालूँगी, तो आप मेरे व्लॉग्स भी देखिए, चैलेंजेस भी देखिए। तो ये जो स्नीजिंग चैलेंज है मैं बहुत सारी डिफरेंट चीज़ों से करने वाली हूँ। यहाँ पर मैंने ली है हरी मिर्च ली है, और ये ली है मैंने करी लीव्स की डंडी, और मैंने लीव्स निकाल दी हैं इसकी, और मैंने करी लीव्स भी ली हैं। मैंने ली है यहाँ पर पिसी हुई ये तीखी तीखी लाल मिर्च, ये बहुत ज़्यादा तीखी है, सब्जी में भी बहुत ज़्यादा तीखी लगती है ये। और यहाँ पर ये लिया है मैंने ये ईयरबड। तो इन सारी चीज़ों से मैं करने वाली हूँ स्नीजिंग चैलेंज। और ये 10 मिनट्स का स्नीजिंग चैलेंज होगा, मतलब थोड़ा सा लॉन्ग स्नीजिंग चैलेंज की रिक्वेस्ट मुझे आई थी, तो थोड़ा सा लंबा वाला होने वाला है ये वीडियो। बट आप लोग पक्का से बोर नहीं होंगे, बहुत ही ज़्यादा फनी होने वाला है, तो पूरा देखिएगा वीडियो को, ओके। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले मैं लूँगी ये ईयरबड। ट्राई करती हूँ, अभी तक तो कुछ नहीं हो रहा। खुजली सी तो हो रही नाक में, लेकिन चीख नहीं आ रही मेरे को। तो इससे तो मैंने काफ़ी ट्राई कर लिया, अब मैं दूसरी चीज़ से ट्राई करती हूँ। मिर्च लेती हूँ, हरी मिर्च। ये मैंने खाई थी अपने हिकअप्स चैलेंज में, बहुत ज़्यादा तीखी है ये। अच्छा, पहले पहले छींक तो आ गई। अच्छा! और मैं थोड़ी सी नाक में भी लग गई, बहुत ज़्यादा मिर्ची लग रही मुझे। चलो अब इससे ट्राई करते हैं करी की डंडी से।
सॉरी। गॉड ब्लेस मी। मैंने तो बहुत ही तगड़ा काम किया है मिर्ची ना डंडी ने। इससे देखती हूँ, इसको थोड़ा सा तोड़ लेती हूँ बीच में। ओके, सो अब देखती हूँ कि लीफ से आती है या नहीं। आह, आते आते रह जाती है। इतना फनी फेस बन रहा है मेरा स्नीजिंग चैलेंज में। बहुत खुजली हो रही है वजह से। आई आई। मुझे एक बार छींक आ रहा है तो फिर स्टार्ट हो जाती है बस। ओके, तो मैं पिसी हुई मिर्ची से ट्राई करने से पहले एक बार और इसे ट्राई करती हूँ ईयरबड से। क्योंकि अब मुझे छींक आ गई तो हो सकता है कि इससे आ जाए। बहुत गुलगुली हो रही है इससे। एक्चुअली थोड़ी सी मोटी है ना, पतली चीज़ों से ज़्यादा अच्छे से आती है चीख। सॉरी। तो और अब मैं ट्राई करना चाह रही हूँ ये पिसी हुई लाल लाल मिर्ची। बहुत तीखी है। मैं इसे सब्जी में भी डालती हूँ तो बहुत कम डालती हूँ क्योंकि मैं तीखा कम खाती हूँ। मेरे हस्बैंड तो खा लेते हैं, तो देखते हैं। अच्छा अच्छा, सॉरी।
इट्स अ लॉन्ग स्नीजिंग चैलेंज वीडियो तो बहुत अच्छे से आ रही है मुझे। ठीक, लाल मिर्च कुछ ज़्यादा ही आ गई। ओके, सो मैंने अपना चैलेंज कंप्लीट कर लिया। ये देखिए सारी चीज़ों से बहुत अच्छे से कर दिया आई थिंक, और 10 मिनट्स का किया है मैंने, जैसे कि रिक्वेस्ट थी मेरे को। तो चलिए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए मेरे वीडियो को, सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। ओके, कमेंट कर दीजिए प्यारा सा, और देखते रहिए मेरे चैनल को। मेरे वीडियोस देखते रहिए। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी प्यारी सी वीडियो के साथ। तो तब तक आप घर पर रहिए, सेफ रहिए, जब तक ज़रूरत ना हो बाहर मत निकलिए। तो चलिए, टिल देन बाय बाय, टेक केयर, बाय बाय।